अस्सलामुअलैकुम। आज की ताज़ा मौसम अपडेट के साथ हाजिर हूँ। इन पिछले 24 घंटे में सबसे ज़्यादा बारिश हाफिज़ाबाद 45 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई और सबसे ज़्यादा दर्ज हरारत खैरपुर 39 सेंटीग्रेड। आज मंगल के रोज़ इंशाल्लाह अगले 24 घंटे खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, इस्लामाबाद, कश्मीर और गिलगित बल्चिस्तान में तेज़ हवा, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, बदीन-तरपारकर, साहिली सिंध के इलाकों में भी आज दोपहर के दौरान बारिश का इम्कान है। इसी दौरान खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, शुमाली पंजाब, बालाई व मशरक़ी बलोचिस्तान, खीरतर, हूब और मलक्का इलाकों में चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश, सलाहबारी का भी इम्कान है। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा।